गुड़िया, हमें नानी के घर जाना चाहिए, वहाँ हम सुरक्षित रहेंगे। गुड़िया, चलो माँ के घर चलते हैं, वहाँ का मौसम अच्छा है और हम सुरक्षित रहेंगे। मम्मा, वहाँ नानी मुझे प्यार करेंगी ना, और मेरे लिए मिठाई भी रखी होंगी। हाँ बेटी, नानी तुम्हारे लिए बहुत खुश होंगी, लेकिन पहले हमें जंगल के रास्ते से सावधानी से जाना होगा। रानो और गुड़िया ने अपना छोटा सा झोला लिया और नानी के घर की तरफ उड़ने लगी। रास्ते में हरे भरे पेड़, फूलों की खुशबू और हल्की बारिश ने माहौल और भी मजेदार बना दिया। मम्मा देखो, ये फूल कितने सुंदर हैं। हम नानी के लिए कुछ फूल तोड़ लें? हाँ बेटी, ये फूल नानी को बहुत पसंद आएंगे। तुम देखो कौन सा फूल सबसे अच्छा है। थोड़ी देर में दोनों नानी के घर पहुंच गईं। नानी ने उनकी आवाज